नमस्कार मित्रों, आज हम खांसी के संदर्भ में चर्चा कर रहे हैं। खांसी एक आम बीमारी है और यह किसी भी उम्र में किसी को भी हो जाता है। आमतौर पर यह मौसम में बदलाव आने पर होता है। इसका प्रकोप बढ़ जाता है। यह दो प्रकार का होता है, एक सूखी और दूसरी बलगम वाली। दोनों प्रकार की खांसी से रोगी को काफ़ी पीड़ा होती है। सही समय पर इसका इलाज नहीं होने पर यह रोगी को बहुत परेशान करता है, यहाँ तक कि खांसते खांसते सीने में दर्द हो जाता है। परिवार में किसी एक को भी खांसी हो जाए तो परिवार के दूसरे सदस्य को भी यह प्रभावित कर सकता है, क्योंकि यह संक्रमण फैलाता है। इसलिए पीड़ित व्यक्ति खांसने वक्त चाहिए कि अपने मुंह पर हाथ रखें या रुमाल रखें। दरअसल खांसने से लाखों की संख्या में खांसी का कीटाणु हवा में फैल जाता है, जिससे श्वास के जरिए ये दूसरे को भी संक्रमित कर देता है। मित्रों, बच्चों को ये बीमारी जल्द प्रभावित कर लेता है, क्योंकि उसका शरीर बहुत ही नाजुक होता है। अतः हम बच्चों के लिए और बड़ों के लिए अलग अलग घरेलू औषधि के बारे में चर्चा करेंगे। यदि बच्चा 3 माह से 1 वर्ष की उम्र का हो तो उसे आधा चम्मच शहद में 3-4 बूंद तुलसी पत्ते का रस और 3-4 बूंद पान का रस मिलाकर दिन में 3 समय चटाएं। 1 वर्ष से 6-7 वर्ष के बच्चों को इसकी मात्रा थोड़ी बढ़ा कर दें। 8 वर्ष से ऊपर किसी भी उम्र के लोगों को 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच तुलसी का रस, आधा चम्मच पान का रस और आधा चम्मच अदरक का रस मिलाकर दें। इस औषधि को लेने के बाद आधे घंटे तक कुछ भी नहीं लें। साथ में यदि संभव हो तो सरसों के तेल में लहसुन को पकाकर उस तेल को गुनगुना कर गले और सीने में दिन में 2 बार लगाएं। इससे काफ़ी लाभ होगा। आजकल प्रदूषण के कारण अब सिर्फ यह बात नहीं रह गई है कि मौसम में बदलाव के कारण ही यह होगा। किसी भी कारण, किसी भी समय ये बीमारी लोगों को प्रभावित कर लेती है। उक्त औषधि का प्रयोग करें, निश्चित ही लाभ होगा। 2-3 दिन में यह नज़र आने लगेगा। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल बटन दबाएं, ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको हो सके। धन्यवाद मित्रों।